हर शंभो शंभो इदि ओकालो उन्नटुवंटि शिवालयमु चाला अद्भुतंगा उंदी। श्री स्वामीवारु श्री परमेश्वर स्वामीवारु कोलवे उन्नारु चूडंडि चूसि तरिंचंडि। शंभो शंकर हर हर महादेव शंभो शंकर शंभो शंकर हर हर महादेव शंभो शंकर शंभो। दोस्तों देखिए, ये विशेश्वर महादेव मंदिर ओका बीच के सामने माने ओका रेलवे स्टेशन है। ओका रेलवे स्टेशन में आउटसाइड हो जाएगा, उधर एक मेडिकल शॉप है, अंदर में होने तो ये टेंपल आपको दिखेगा। सो आप लोग रिलैक्सेशन के लिए और भगवान को देखने के लिए आ सकता है। मैं इधर आ गया तो बहुत मेरे को टाइम पास होगा और महादेव का दर्शन हो गया। ये कहानी है, आपको पूरा कहानी बता दूंगा। ये बहुत श्रेष्ठ टेंपल है, बहुत पुराना कहानी भी है, 120 साल का पुराना टेंपल है। ये माताजी इधर सेवा करने वाला माताजी पूरा कहानी बोल दिया बिना स्किप करके, पूरा देखिए। चूडंडी व्यूअर्स, ई टेंपल गुरिंचि, ई विशेश्वर महादेव टेंपल गुरिंचि, ओका रेलवे स्टेशन दग्गरलो उंदि ई कथा विशेषालन्नी। अक्कड उन्नटुवंटि सेव चेसुकुन्नटुवंटि ఎన్నో సంవత్సరాల నుంచి సేవ చేసుకు సేవకురాలు భక్తురాలు అయినటువంటి మాత మనకి ఈ కథ విశేషాలు ఇప్పుడు వివరిస్తారు. ఆ కథ మీరు క్షుణ్ణంగా పూర్తిగా వినండి, స్కిప్ చేయకుండా, ఎందుకంటే ఇక్కడ పాకిస్తాన్ వాళ్ళు కూడా వచ్చి ఉండేవారంట, ఇండియన్స్ కూడా, నేవీ వాళ్ళు అంతా మొత్తం. ఇక్కడ మన ఇండిపెండెన్స్ డే మరియు స్వాతంత్ర పోరాటం జరిగినప్పుడు ఎన్నో విశేషాలన్నీ కూడా ఆవిడ హిందీలో చెప్పడం జరిగింది. ఆ కథ విశేషాలన్నీ మీకు చెప్తాను. చూడండి, ఇక్కడికి మీరు ఎప్పుడైనా ఒక రైల్వే స్టేషన్ నుంచి మీరు ద్వారకా వచ్చినప్పుడు, ఒక రైల్వే స్టేషన్ నియర్లీ 30 కిలోమీటర్స్ ఉంటుంది. కొన్ని ట్రైన్లు ఆల్ ఓవర్ ఇండియాకి ద్వారకా నుంచి ఉంటాయి, కొన్ని ట్రైన్లు ఒకా నుంచి ఉంటాయి. కాబట్టి మీరు గమనించాలి, ఒకా నుంచి వచ్చినప్పుడు మీరు ఈ టెంపుల్కి వచ్చి శ్రీ స్వామివారిని విశేశ్వర మహాదేవుని దర్శనం చేసుకోవాల్సిందిగా నేను చెప్తా ఉన్నాను. మీకు ఆల్రెడీ ఒకా బీచ్ చూపించాను, ఓకా బీచ్లో నుంచి బేట్ ద్వారకాకి ఆల్రెడీ ఇప్పుడు సుదర్శన్ సేతు కేబుల్ బ్రిడ్జ్ ఇండియాస్ లార్జెస్ట్ లాంగెస్ట్ బ్రిడ్జ్ వేయడం జరిగింది. ఆ విశేషాలు కూడా నా వీడియోలో ఉన్నాయి, చూడండి. చూస్తూ మీరు తప్పకుండా ఒక రైల్వే స్టేషన్ వచ్చినప్పుడు శ్రీ మహాదేవ్ విశేశ్వర మహాదేవ్ టెంపుల్కి రండి. ఆ విశేషాలు ఈ మాత చెప్తారు, విందాము. చూడండి, చూసి తరించండి, శ్రీ మహాదేవుడి దర్శనం మీకు ఆల్ ఓవర్ ఇండియా మహాదేవుడి దర్శనం. అది కాకుండా అన్ని టెంపుల్ వివరాలు వివరిస్తాను, రండి. మీకు మరొకసారి టెంపుల్ చూపిస్తూ కథా విశేషాలు, ఇక్కడ జరిగినటువంటి టెంపుల్ ఎలా కన్స్ట్రక్ట్ అయింది, ఏ రకంగా శ్రీ మహాదేవుడు కాపాడాడు మన ఇండియన్స్ని, ఆ విశేషాలన్నీ చూద్దాం, రండి. హర హర మహాదేవ్. అలంకరించారు, నాగసర్పం కూడా ఉన్నారు. సో వెనకాల కొంతమంది దేవతలు ఉన్నారు, దేవతామూర్తులు, గణేష స్వామి, బ్రహ్మదేవుడు, విష్ణుమూర్తి, మధ్యలో ఉన్న ఏదో గుజరాత్లో రాసుంది అమ్మవార్లు ఉన్నారు. ఇక్కడ శ్రీ ఆంజనేయ స్వామి వారు ఉన్నారు, చాలా బాగున్నారు. సో ఇది దర్శన భాగ్యం, థ్యాంక్ యూ సో మచ్. కౌన్ సార్ నామ్ హే, నేమ్ నామ్ కే మందిర్ విశ్వేశ్వర పంచాయత్ మహాదేవ్ విశ్వేశ్వర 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 పంచాయత్ మహాదేవ్. హా ఠీక్ హే మహాదేవ్. ఈ 100 సార్ పురాణా హే, 100 సార్ 100 సార్ పురాణా. ఓకే ఓకే. అబి 20 సార్ మాతే 20 22 में हो गए ना. हाँ, 120 साल का पुराना है, 120 पुराना है, 120 साल का. हाँ, और भारत पाकिस्तान का भागला हुआ ना, इधर हुआ था, सब इधर ठहरे थे. हाँ, भारत पाकिस्तान वाला डिवाइड हुआ था, फिर गांव बसा, गांव नहीं था इधर, रेलवे नहीं थी, नेवी नहीं थी, पोर्ट नहीं था, रेलवे कुछ नहीं था इधर. हाँ, ये मंदिर एक ही था, एक लेरी माता का मंदिर है ना, वो दोनों ही था बस, कुछ नहीं. फिर ये भारत पाकिस्तान सब लोग इधर आया, इधर ठहरे 6-7 महीने रहे, इधर भोजन बना के खाता था. फिर सब लोग ने जमीन ले ली और मकान बना लिया, इसलिए मंदिर गांव हुआ. फिर पची रेलवे हुआ, फिर पोर्ट हुआ, फिर नेवी हुई, और कुछ नहीं था इधर, समुद्र था इधर, पानी इधर आता था, समुद्र का पानी इधर आता, इसलिए बोर से पानी अच्छा से आता है, समुद्र का पानी है ना, बोर खारा आता है, इसलिए हमारा पानी खारा होगा. अंदर देखो, अंदर भगवान की लिंग अभी नवा बनाया हमने, 8 साल हुआ,
नवा बनाया तो उधर मीठा पानी हाँ। गंगा जी का जैसे मीठा पानी, मीठा पानी। ये भी मीठा हो गया था हाँ। ये भी पानी मीठा है, क्या भगवान को हाँ। ये पानी चढ़ता है हाँ। तो ये हुआ ना अभी अभी हुआ, ये 3-4 साल हुआ हाँ। जमीन हाँ। फिर इधर धूल थी, धूल मीठा पानी था ये, पर ये हुआ ना इसलिए खारा समुद्र समुद्र का पानी जैसे है पीना हाँ, खारा हो गया इसलिए खारा हो गया हाँ। इधर सब बस लोग आता है, यात्रा लोग इधर आता है खाता बनाता है, पर इसकी दाल होती है, चावल सब होता है, सब्जी सब अच्छा अच्छा बना हाँ। वो कच्चा नहीं रहता है ये पानी का, ये पानी का हाँ। उधर खारा पानी देखो तो उधर कोई नहीं जाता, इधर आते है सब लोग। हनुमान जी का बहुत खारा पानी है, उधर ऑयल का पानी आता है, उधर टाका था, और पाकिस्तान में लड़ाई नहीं थी बहुत साल में हाँ। तो वो टाका इधर था, वो लाइट नहीं बढ़ती है, देखो पीड़ी लाइट ओके बैक साइड लाइट तो नेवी है ना, नेवी हाँ, नेवी है तो उसमें टाका था, फोर्ट में नेवी है टाका था ना, हाँ देवी वाला ने उसमें बम फेंक दिया, बम हाँ तो बम फेंक दिया उसमें हाँ हाँ बम फेंक दिया ना, फिर ये गांव खाली हो गया हमको, तो पहले खाली करना पड़ा था हमको, वो अग्नि लग गई हाँ। बाजू में है ना हाँ। बहुत बाजू वाला हमको सब नई वाला बाहर निकाल, जाओ चले जाओ सब बंद करके हम चले गए खंभाड़िया, गांव खंभाड़िया था हाँ। उधर चले गए एक दो बे महीना, ये ज्वाला बंद नहीं हुई तब तक कोई इधर आता ही नहीं था हाँ। आका गांव में नई वाला का बंदोबस्त हो गया, पाकिस्तान नजीक है, 3 घंटे का है इधर से, 3 घंटे पाकिस्तान 70 किलोमीटर है हाँ। आप नाव में जाओ तो उस पार हम लोग गए ना, भेट द्वारका जाके आए हैं, उससे आगे जाएंगे तो 70 किलोमीटर पे 3 कलक में पाकिस्तान आ जाएगा, 3 कलक माने क्या, 3 घंटा 3 घंटा का 3 घंटा 3 घंटा माने पाकिस्तान आ जाता है, 100 किलोमीटर 100 इधर क्या मच्छी मारवा जाता है, है? तो ये लोग उधर इधर आते ना, हमारा मानस उधर जाता है क्योंकि इधर भी मच्छी मिलती है उधर भी मच्छी मिलती है, तो वो भी हमारा पकड़ लेते हैं, हम उसका पकड़ लेते हैं। अभी द्वारका में ये सब मच्छी वाला चल रहे, पाकिस्तान वाला है द्वारका में हाँ, हमारा पाकिस्तान में है, हम तो इधर खाना पीना अच्छा देता है, वो पाकिस्तान वाला कुछ नहीं देता, भूखा मरता हो तो क्या है उसके पास, अभी इधर कुछ नहीं है, इतना महंगाई इधर बहुत चौकी पेरा, इधर पुलिस नेवी सब लड़ा प्लेन सब इधर बहुत अच्छा ध्यान रखता है ओखा में, क्योंकि नजीक है ना पाकिस्तान, पूरा सिक्योरिटी रहता है। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद है आपको, यूट्यूब में आ जाएगा, अच्छा रहिए, भगवान है आपके पास, चिंता मत कीजिए। अरे मेरे दादा फिर मेरे पापा आया फिर मेरा भाई नहीं थे हम आ गए, अरे मैं दिख रही हूँ, मेरा जन्म इधर हुआ, ये जमाई बेट वाला है, उसका बापूजी बेट में द्वारका दीश मंदिर में पुजारी था, वो गुजर गया, सब गुजर गए, मकान बेच दिया, इधर आ गया, अरे इधर आ गया, शादी हो गई हमारी, अरे पंडित जी ने बोला कि उधर पूजा करते थे, इधर पूजा करो, आप करते हैं ना पूजा, हाँ हम मेरा पति करता है 5 बजे सब उठता है, 6 बजे आरती होती है, शाम को भी 6 बजे आरती, 6 बजे हाँ सब इधर, ये इतना चमत्कारिक मूर्ति है, ये बॉम्बे वाला सब लोग इधर आया, वो हमने बोला कि इधर क्यों आते पूजा, वो बोलता है कि हमको सपना में आया, सपने में आता है, मेरे को भी रास्ते में जा रहा है, आने को सोचा सुबह तो इवनिंग आया था, मेरे भगवान है ना शिवा, हमेशा मेरे को बोलते है हमेशा बोलते है, जो उनका रास्ते में मैं जाऊंगा शिवाजी बुलाता है मेरे को आओ ऐसा बोलता है, तो मेरा जैसा है ना मेरा पीठ उधर जाएगा हमेशा, ऐसा तू बहुत साल से ऐसा है हमारा, इसने बोला है आप आया इसीलिए ना, भगवान का आज्ञा है, ईश्वर आज्ञा बिना कुछ भी नहीं है, ये बहुत है मेरे पावरफुल है, बहुत दिखाता है, मेरे सब यूट्यूब में डालता हूँ, इधर आता है सब लोग देखना है, कुछ करना है, ऐसे ही आता आदमी दुनिया, ठीक है हम ये रक्षा करता है, प्लेन आता है सब आता है, तो ये रक्षा करने वाला बैठा है ना, अपने को क्या चिंता है, ना क्या कोई चिंता नहीं, तो ब्रह्मा विष्णु महादेव बैठा हुआ तो? सब पूछे सब अंदर ब्रह्मा है ना, ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों है, गणपति पार्वती गणपति हनुमान जी हाँ सब है, अच्छा है देखने में, अच्छा रक्षा करे, कितना सुंदर है ये टेम्पल, अंदर इतना पोल्यूटेड एरिया में ओखा बीच के पोल्यूशन ज्यादा है, इधर कुछ भी नहीं है, आप लोग सब लोग आ सकता है इधर, ओका रेलवे स्टेशन के नज़दीक में ये भगवान शिवा का मंदिर है, इसमें
गणेशा, पार्वती, पार्वती जी है ना, पार्वती और गणपति, ब्रह्म देवता, गुरु दत्तात्रेय, गुरु, हाँ सब है, भगवान ने सूर्य नारायण, सूर्य नारायण सब है जी। बहुत सुंदर लगता है मेरे को। आपका नाम बोलिए। भारती, भारत देश का भारती है। अच्छा है, अच्छा है, बहुत सुंदर है। ओका के सामने, ओका रेलवे स्टेशन के सामने एक अच्छा मंदिर है। हम लोग आया था, सुबह ट्राई कर दिया तो भगवान ने आज इवनिंग को हमको बुलाया दिया। फिर से दर्शन कीजिए, आपको रहने तो लाइक कीजिए, इधर आना है, ज़रूर आना है। ओका रेलवे स्टेशन का आने तो ऑपोजिट में ये टेम्पल है, आके हमारा भगवान शिव को दर्शन करवा दीजिए। सब मूर्ति है इधर, मैडम बोल दिया, वो बहुत भक्त है, गणेशा है, ब्रह्म है, पार्वती परमेश्वरा भी है, सब है। आपको गुजराती मालूम होने तो पढ़ा दीजिए, मालूम हो जाए। हर हर महादेव, शंभो शंकरा, धन्यवाद।